आप लैपटॉप की रैम बढ़ाना चाहते हैं और आपको पता नहीं है कि आपके लैपटॉप में कितनी रैम सपोर्टेड है। द बेस्ट वे आउट, आप यूट्यूब पे जाइए और किसी भी अनबॉक्सिंग में जिसमें डिसअसेंबली की वीडियो हो, आप उसको चेक करिए। उसके अंदर आपको एकदम क्लियर आइडिया लग जाएगा कि आपके में खाली स्लॉट है कि नहीं, एग्जिस्टिंग रैम कितने मेगाहर्ट्ज़ की है। आप सेम टू सेम जितने मेगाहर्ट्ज़ की रैम लगी हुई है, वही ब्रांड और वही स्पीड और वही कैश लेटेंसी को अगर मैच करेंगे तो बेस्ट रिजल्ट आएगा। नहीं तो आप सिंपली टास्क मैनेजर में जाइए और वहाँ पे चेक करिए कि आपके सोडियम में 1 of 2 या 1 of 3 ऐसा कुछ लिखा है कि नहीं। अगर 1 of 2 या 1 of 3 या 1 of 4 लिखा है तो उसका मतलब आपके में एक्स्ट्रा स्लॉट कुछ खाली है, तो आप उनको यूज़ कर सकते हैं। और एग्जिस्टिंग रैम की स्पीड चेक करके उतनी ही स्पीड की आप नई रैम लगाएंगे, चाहे वो दूसरे ब्रांड की होगी, फिर भी चलेगी विदाउट एनी इश्यूज़। अगर आपको कोई और प्रॉब्लम आती है तो प्लीज़ कमेंट डाउन बिलो, आई विल ट्राई टू आंसर ऑल ऑफ योर क्वेरीज। थैंक यू।